और कोल्ड ड्रिंक भी आ गई है। मुश्किलों के बाद मिली है। ऐसे क्या जमीन खोद के लाए? फील्ड में है ये भाई एकदम। सारा तू खाएगा भाई ये गरीबों का घंटाघर, बर्गर का देखो भाई, बर्गर का घंटाघर। अरे यार कैमरा ला रखे व्लॉगिंग करने के लिए जिसमें बैटरी नहीं है। इससे पहले बिना मेमोरी कार्ड वाला लाए थे। ये देख लो भाई, मुझे धमकियां दे रहे। वेलकम मैंने नई वीडियो। तो यार आज का ये वीडियो और वीडियो की तरह एंटरटेनिंग होने वाला है, बहुत ही अलग होने वाला है। मेरे सामने ये बॉक्स रखा हुआ आप देख ही रहे होंगे। तो आज का वीडियो जो पूरा होने वाला है, इस बॉक्स के अंदर एक चीज़ है, उसके ऊपर बेस्ड है पूरा। तो चैलेंज के ऊपर ये वीडियो होने वाला है। और इस वीडियो में जो मेरा चैलेंजर है पीछे बैठा हुआ, ये देख लो भाई, इसे मेरी और वीडियोज में भी आई है। हाँ भाई, कुछ पता है आज की वीडियो के बारे में? ना यार बताओ। हाँ भाई साहिल, कुछ पता है? आप ही बताओगे, डब्बे में पता नहीं क्या ले आए हो। तो यार इस डब्बे में है, बता दूं तो आज का वीडियो जो होने वाला है, ये होने वाला है एक बर्गर चैलेंज। सबसे बड़ा बन मैंने बनाया है बेकरी में जाके, और यहाँ अब मैं बर्गर बनाने जा रहा हूं। आपने बनाया या बनवाया है बेकरी में जाके। अबे यार तो यार सबसे बड़ा बन मैंने बेकरी में जाके बनवाया है, और अब इसका बर्गर चैलेंज होने वाला है हम दोनों के बीच। तो बन कितना बड़ा है वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी। नहीं तो इतना बड़ा है, मुझसे तो आने यार, थोड़ी हेल्प भाई, हेल्प। ये देख लो भाई, ये देख लो भाई, कितना बड़ा बन है। हम तीनों छुप गए इसके पीछे, हम दोनों छुप गए हैं। वो भी छुप गया, वो तो दिख ही नहीं रहा। तो यार लोकेशन पे पहुंचते हैं और इस वीडियो को पूरा करते हैं। चलो हमारी बर्गर वाली शॉप जहाँ पे बनने वाली है हमारी बन टिक्की। हाँ भाई, रेडी हो? तनवीर तू चले देखते हैं। देख लो भाई का रिएक्शन बड़ा जबरदस्त है इतना बड़ा बन देख के। मुझे खाना बहुत पसंद है। नहीं, इतना पसंद नहीं है भाई, इतना नहीं है। इतना भी नहीं है भाई, काटने भी हो रही है दिक्कत। बड़ा भी तो बहुत है, वो टूटना भी नहीं चाहिए, बड़ा भी है, सारी दिक्कत एक साथ हो गई। देख लो भाई, कितनी चटनी डालोगे इसमें? भर दो इसे। चटनी तुझे पसंद है? हाँ भाई, चटनी भर दो। तनवीर को बिना बिना चटनी के बर्गर कैसा? भाई हल्का ही रख भाइयों। क्यों, तुझे पसंद है? क्या क्या? हाँ चैलेंज है ये। खाना भी है इसको भाई। ये तो चैनल भर के डालो। बिना मसाले के खाना क्या? चैनल को खतरनाक, ये चैलेंज को खतरनाक बना रहा है ये। पहले बिना मसाले के खाना क्या है? हड़बड़ी होगी, जुबान से कुछ बाहर ही नहीं आ रहा। क्यों डर रहे हो? अरे बिना मसाले के खाना क्या, फीका खाना कौन खाएगा? कितना सारा करवा दिया ये हरी मिर्च वाली। कुछ नहीं करा, देखो फैल गया यार वो सब। फैल गया, फैलेगा तो अंदर जाके अभी ये। टिक्की भर देना भैया, इसके ऊपर भी डालना। देख लो भाई, टिक्के भर रही है। टिक्की ऊपर भी डालनी? नहीं, हरी चटनी। अच्छा, हरी चटनी। देख लो भाई, टिक्की की चटनी है। देख लो भाई, तो यार ऑलमोस्ट ही बन के तैयार है। पीछे वाला ये दो ही खाएंगे? हाँ, ये दो पूरा खाना है इसको। पूरा खाना है? कैमरा भाई में बोल पूरा दिया। खा लेगा पूरा तो खाना है भाई, नहीं खाएगा भाई। भाई, पूरा खा लेगा। मैं तो पहले ही हथियार डाल दिए थे। यार संभालना मुश्किल होता है, इसलिए कटवा दिया इसे। हाँ तो इसी में दे दो। इतनी बड़ी प्लेट भी नहीं है भाई इनके पास। तनवीर, भाई मिल एक गया। हिस्सा आया, ये तो रख दे, एक हिस्सा भी यहीं रख। अरे हाथ एक आया। भाई देख लो, ताला पीस 4 पीस करवाए हैं इसके हमने। देख लो भाई, 4 पीस हो गए और प्लेट से बाहर जा रहा है एकदम। ये दूसरा चारों खाना है क्या तेरे को? तनवीर ने 4 पीस रिसीव कर लिए। बिल्कुल, अरे अपने सर की सेवा में हम। और ये चौथा पीस रिसीव। गरम हो रहा ना? गरम गरम तो खा लोगे तुम। चलो ट्राई करते हैं। इसमें हिम्मत ज़्यादा है। देख लो भाई, मैं खुद को मोटिवेट कर रहा था। 1 2 3 और 4 स्लाइसेस हैं। तुम दोनों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए निकलने में से। मैं अभी भी तनवीर पे पैसा लगा रहा हूँ अपना, बाकी इनका कुछ पता नहीं है। ये है अफगानिस्तान की टीम, किसी को भी कभी भी हरा सकते हैं।
पंजाब को पहले बोल लो क्या खा लो। पंजाब को बन ज़्यादा अच्छा हो रहा है या बर्गर ज़्यादा अच्छा हो रहा है ऑल इन ऑल है? बन इतना बड़ा है कि अंदर तो हाथ पहुंच ही नहीं रहा। अंदर क्यों दे रहे हो हाथ? बार बार से निपटाओ ना। तेरा क्या कहना है अभी? मुझे टिक्की पसंद आई। दोनों की अलग ओपिनियन है, अब समझ नहीं आ रहा कौन सही है। बड़ा सच बना है। ओ फिर से एक बड़ी बाइट लेते हुए। तनवीर क्या कहना है अपने चैलेंजर के बारे में? बोल तो कुछ। डर चुका है, मुझे लग रहा है डर रहा है। मेरा पैसा शिफ्ट होते हुए माना भाई की तरफ। कोई ना हो, अभी पेट में जगह बची है थोड़ी। है और आपके? थोड़ी बात है। चलो ठीक है, आके में थोड़ी ज़्यादा होगी। जो भी क्विट करेगा उसे सॉरी बोलना पड़ेगा एक दूसरे को, वही देख लो। अरे दो आप ही अरे दो आप भी करो। तनवीर नहीं हार मान रहा भाई, जज्बा है लड़के में बहुत तगड़ा, कुछ कर दिखाने का, दुनिया को कुछ दिखाने का। ये देखो कैसे बैठे हैं, जीवन में सारे काम पूरे हो चुके हैं, अब बस रेस्ट का टाइम आ गया है, रिटायरमेंट का। निर्वाणा अचीव कर लिया भाई ने। क्या हो गया भाई? खा लिया। ये देख क्या खाया ये। बाकी का क्या करोगे भाई फिर? हार तो गए हो लगभग आप। खा लिया ये। घर में खाओगे कितने दिन? हाँ? कितने दिन खाओगे घर में? तुम लेके जाओ, नहीं, तुम लेके जाओ, मैं लेके जाऊँ दो। क्या करना है वो अभी छक जाएगा। इतना खाने के बाद कहाँ खा पाएगा वो, 3-4 महीने तक नहीं खाएगा अब तो। क्यों भाई? ये देखो भाई, और वहाँ देखो, और बॉडी देखो भाई, इधर देखो, बॉडी देखो। लिमिट हो चुकी है भाई ये तो। चैलेंज ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, लेकिन तनवीर अभी भी मज़े में लगा हुआ है पेलने। इतना ही बचा है लगभग इसके पास। क्या तेरे गले पे चिपका? चिपकेगा क्यों? तो भाई इस चैलेंज का विनर ये है, ठीक है? खाली आज गला। ये देख लो भाई। तो और कुछ खाने? और ना चीज़? जीत गया वो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। जीत चुका भाई, हाँ? जीत चुका और खा भाई। लो। ये देखो इसने इतना खाया, इन्होंने इतना खाया, बचा हुआ ये। बचे हुए का क्या करना है ये बताओ, अब छोड़ो सारी बात। वो खा लेंगे। कौन? आप तो वैसे ही इतना ज़्यादा खा चुके हो, और कितना खाओगे? घर पे आएंगे, घर पे। घर पे खाओगे? फोटो भेजते रहना कितना ख़त्म हुआ। बहुत ही एंटरटेनिंग था सब कुछ, आपको मजा आया होगा। कमेंट भर भर के करो कमेंट बॉक्स में। तो मिलता हूँ आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन गुड बाय।